Hi everyone, welcome back to my channel. Thank you so much for all your love and support to my previous video. So here I am with another recipe video, that is the fish fry. The simple fish fry recipe can be used to grill or shallow fry or pan fry. इस वीडियो में मैं आपके साथ दो मेथड शेयर करूंगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो गिव अ बिग थम्स अप, और अगर आप तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, क्लिक ऑन सब्सक्राइब बटन एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल टुडे एंड मेक श्योर टू हिट द बेल आइकन फॉर द मोर अपडेट्स। लेट्स बिगिन द रेसिपी, कीप वॉचिंग। In this fish fry, fish need double marination. In first marination, fish absorb all the flavor and spices. तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे 1.5 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच नमक, ऐड करें 2 चम्मच नींबू का रस। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। बहुत कम स्पाइसेस के साथ इस फिश का मैरिनेशन रेडी हो गया है। अभी इसे साइड में रख दे। मैंने यहाँ पे ली है 300 ग्राम बोनलेस फिश। आप चाहे तो बोन के साथ भी ले सकते हैं। फिश को अच्छी तरह से वॉश करके इसे टुकड़ों में कट कर ले। फिश को मैरिनेशन में अच्छी तरह से कोट कर ले। इस तरह से सारे स्पाइसेस और फ्लेवर फिश में एब्जॉर्ब हो जाएंगे। और अब इसको 1 घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रखना है। नेक्स्ट स्टेप में फिश को सेकेंड मैरिनेट करके फ्राई करेंगे। सेकेंड मैरिनेशन के लिए यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ बेसन का आटा 4 बड़े चम्मच, सूजी या रवा 2 बड़े चम्मच, कॉर्नफ्लोर पाउडर 2 बड़े चम्मच, ऐड करें नमक 1 चौथाई चम्मच। आप अगर स्पाइसी खाना पसंद करते हो तो आप इसमें भी लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर सकते हैं। सेकेंड मैरिनेशन की वजह से फिश में बहुत ही अच्छा क्रस्ट आ जाएगा और वो बहुत ही क्रिस्पी बनेगी। नाउ टाइम टू फ्राई। फ्राई करने के लिए एक पैन में ऐड करें तेल। अब फिश को अच्छी तरह से इस फ्लोर में कोट कर ले। इस तरह से कोटिंग करने पर फिश ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही मॉइस्ट बनती है। नाउ इट्स रेडी। फ्राई करने के लिए ऑयल के टेम्परेचर को मीडियम ही रखें और इस तरह से सारे पीसेस को कोट करके तेल में ऐड कर दें। फिश को 5 से 7 मिनट तक फ्राई करना है, जब तक कि ये दोनों साइड से क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। अब ये रेडी है सर्व करने के लिए। नाउ मूविंग टू द सेकेंड स्टेप। सेकेंड स्टेप में फिश को बहुत ही कम ऑयल के साथ सेकेंगे, या आप चाहे तो इसे साटे भी कह सकते हैं। इसके लिए मैं यहाँ पे एक स्कीवर लूँगी, इसमें फिश को ऐड कर दें। आप डायरेक्टली भी इसे तवा फ्राई कर सकते हैं।
पैन को तेल से ग्रीस कर ले। फिश को ऐड कर दे। नॉर्मली इसको 5 से 8 मिनट लग जाएंगे दोनों साइड पे कुक होने के लिए। जैसे ये एक साइड से कुक हो जाए इसे पलट दे। अब ये रेडी है सर्व करने के लिए। So here is a nice spicy crispy fish fillets. Sprinkle some lemon juice and it can be eaten on its own as appetizer or starter or goes well with the rice too. Do try this recipe and share your feedback in comment section. Do follow me on Instagram. My Instagram handle is zaikahind_sz. You can also follow me on Facebook. My Facebook page is Zaika Hind. I hope you would like this recipe. Give a big thumbs up and also subscribe to my channel and press the bell icon for the more updates. See you soon with another video. Until then, stay home, stay safe. Thank you so much for watching.